Halihazır sadece bir elvi. हो रहा
इस्लाम ने फरमाया है कि जो मकरूज़ होता है वो कैदी होता है, जब तक कर्ज दे नहीं लेता उतनी देर तक वो आज़ाद नहीं होता। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला कहते हैं मेरे बाग में खजूरें पकी थी। ये बुखारी में भी है, कंजुल उमाल में भी है, इब्ने कसीर में भी है, इमाम हल्बी ने सीरत हल्बिया में लिखा है, बीसियों दर्जनों किताबों में आपको रवायत मिली। फरमाने लगे खजूरें जब मेरी पक के तैयार हो रही थी तो मकरूज जब पैसे लेने आते तो मैं कहता कर्जे ये खजूरें पकती हैं तो देता हूँ। ये हम पंजाब के लोग क्या कहा करते थे, हाड़ी सोनी